अगर आपके घर में बच्चे या बड़े बार बार खांसी, जुकाम या सीजनल फ्लू से परेशान रहते हैं, तो महंगे सिरप खरीदने से पहले अपने रसोई में रखी ये चीज़ें ज़रूर इस्तेमाल करें। मैं डॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन अपना एक एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। जब से हमने अपने रेगुलर मिल्क को A2 मिल्क के साथ स्विच किया है, तब से मेरे बेटे की खांसी की फ्रिक्वेंसी बहुत कम हो गई है। A2 मिल्क में एक स्पेशल प्रोटीन होता है जिससे वो रेगुलर मिल्क के कंपैरेटिवली इजीली डाइजेस्ट हो जाता है। सबसे पहले मैं आपको ये एक ड्रिंक दिखाती हूँ जो मैं अपने बेटे के लिए बनाती हूँ जब भी उसे कफ होता है। मैं दूध में थोड़ा पानी ऐड करती हूँ ताकि ये ज़्यादा भारी ना लगे और आसानी से पच जाए। अब इसमें डालें एक छोटी इलायची, थोड़ा सा अदरक, एक चम्मच सौंफ, थोड़ा सा तुलसी पाउडर और चुटकी भर काली मिर्च। इन सब चीज़ों को दूध में अच्छी तरह से उबाल लें। अगर आप दूध प्रेफर नहीं करते हैं तो आप सिर्फ पानी में भी उबाल कर ये सब चीज़ों को पी सकते हैं। अब इसे छान लें और हल्का गर्म होने पर थोड़ा सा शहद मिलाएं और इसे गर्म ही पिएं। दूसरा है ये सिंपल ओवरनाइट सूप वाटर। 1 लीटर पानी में मैंने लगभग 4-5 किशमिश, एक बड़ी इलायची, 4-5 लौंग को रात भर भिगोकर रख दिया था। अगले दिन इस पानी को पूरा दिन थोड़ा थोड़ा वार्म कर कर पिएं। तीसरा तरीका, क्योंकि रात को सोने से पहले खांसी अक्सर ज़्यादा बढ़ जाती है, तो आधा चम्मच सौंफ पाउडर में आधा चम्मच मुलट्ठी पाउडर और 1 चम्मच शहद ऐड करें। इन सबको मिला लें और इसे सोने से पहले लें तो रात में खांसी कम हो जाएगी। और एक और ज़रूरी बात, अपने और अपने बच्चों के विटामिन लेवल ज़रूर चेक करवाएं। अगर आपका विटामिन डी लेवल कम है तो आपकी इम्यूनिटी भी कम हो जाएगी और बार बार होने वाले सीजनल इन्फेक्शन ज़्यादा होंगे। ऐसे ही आसान, हेल्दी और पेरेंटिंग टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।